बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कोई चीज़ हासिल करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ती है और उसे खोने के लिए मामूली सी कोताही काफ़ी है अदब में नया पुराना कोई चीज़ नहीं जिस काम में ताज़गी ज़िद्दत और ख़यालात की गहराई हो वो हमेशा नया है गो वो दो हज़ार साल कबल का लिखा हुआ क्यों ना हो कपड़े चाहे पुराने पहनो लेकिन नई किताबें ज़रूर खरीदो कामयाबी का इन्हसार, किस्मत पर कम और अकल व मेहनत पर ज्यादा है तरक्की का वाहद जरिया ये है कि तरक्की पजीर मुल्कों के लोगों में काम का जज्बा और सलाहियतों को फ़रोग दिया जाए जिंदगी में कामयाबी हासिल करना चाहते हो तो अपने ख्याल को हालात का ताबे ना होने दो फतह मुस्तकिल मजाज लोगों के हिस्सा में आ जाती है आगे बढ़ो और बिला व ख़तर खुले दिलो दिमाग के साथ धुंधलके में छुपे मुस्तकबिल के साथ गर्मा गर्म दस्त पंजा लो अगर आप चाहते हैं किसी बुलंद मुकाम तक पहुंचा जाए तो फिर कहीं से भी सफर शुरू कर दें दोस्तों की तरह किताबों का इंतखाब भी पूरी एहतियात और तवज्जो से करना चाहिए और हमेशा अच्छी किताबें पढ़नी चाहिए मजबूत कुत इरादी रखने वाले लोग नाकामी का मुंह कम ही देखते हैं तीन सब्जियां ऐसी हैं जिनके खाने से 40 साल का बूढ़ा मर्द 20 साल के लड़के जैसा जवान हो जाता है कद्दू बेंगन और गोभी जो अच्छी किताबें पढ़ने का शौक नहीं रखता वो मिराज इंसानी से गिरा हुआ है क़ुर्बानी और कामयाबी लाजम व मलजूम चीज़ें हैं जहाँ कुर्बानी नहीं वहाँ कामयाबी का वजूद भी नहीं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगे तो अपने रिलेटिव को व्हाट्सएप इंस्टाग्राम फेसबुक और दर सोशल मीडिया पर ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आंदा भी ऐसी वीडियोज़ आपको मिलती रहें अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़